So this is our chapter which we will going to start today, that is flying together. I have already told you I request all the parents, please keep your speakers off. I request all the parents, please. Okay. So I have told you day before yesterday, just read the chapter Flying Together. So I have already told you to read the chapter day before yesterday, Flying Together. I hope you have read it, the chapter, and find out the difficult words. Now I will explain you the Flying Together chapter. And in this chapter, what will we get to know? This is a very interesting story. I am sure you will enjoy this story. So before start this chapter, I want to know if your parents, teacher gives you any instruction. Do you really follow that? No. Sometimes you avoid whatever they say to you, that don't do this or do it right time, do it this work on right time. This is not the right time to do watch TV. This is not right time to watch the any program, or this is not the right time to play outside. It is raining outside. Don't go outside. Don't play here and there, pack your bags, anything instruction given by your parents. I don't think so. All the students listen it carefully and follow the same. But what if our parents, teachers, instructor instruct us something to not to do this or that? They are surely think good for us. That's why they interrupt us. In this story, we also understand we should obey our elder ones, because their advice is always beneficial and very profitable for us. So first I will read the chapter and I will explain the meaning of the whole chapter. Okay. What happened when you didn't do as they asked you to do? In this chapter, deep in a forest stood a very tall tree. Its leafy branches spread out like strong arms. Now, before I will start this chapter, I want to tell you the different parts of the plants. This is a big tree, and tree has few body parts. I have already told you in the one poem which have been done in the fourth class that this portion is called a trunk, and the brown portion which is coming up to the tree is called branch. Now these are the flowers, these are the fruits, and these are the leaves. Now this brown portion which is coming up, this is called branches. This is a trunk portion, and these under the earth is called roots. Now what are the branches? This is branches. The brown portion which is spread all over the tree is called branches. Now come to the chapter again. Deep in a forest stood a very tall tree. It is leafy branches spread out like strong arms. Ek bar ki baat hai, ek jagah ek bahut hi gehra jungle tha, bahut hi hara bhara tha. Wahan par ek ped khada hua tha, bahut tall tha. उसकी बहुत सारी ब्रांचेस थी जो एकदम लीफ से, पत्तियों से एकदम फुल भरी, और उसकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग, एकदम मजबूत आर्म्स थी. दिस ट्री वॉज द होम ऑफ अ फ्लॉक ऑफ वाइल्ड गीज. ये किसका घर था? फ्लॉक ऑफ वाइल्ड गीज. अब गीज क्या होते हैं? यू मस्ट हैव सीन द गूज अराउंड यू. दिस इज द गूज. A white, very beautiful goose. Now,
If there are lot of numbers of any bird, then we consider as a flock. What do we call flock? There are lots of flocks, and there are lots of flocks of the birds is called flock of geese. As we have seen and read in the chapter that there were a flock of geese, wild geese. They felt safe there. One of the geese was wise old bird. एक बार की बात है, वही जंगल की बात है कि वहां पर बहुत सारी ब्रांचेस थी उस पेड़ की, बहुत ही लंबी सी स्ट्रॉन्ग आर्म्स थी, उसके ऊपर बहुत सारी पत्तियां थी और उसी पेड़ के ऊपर एक पूरे वाइल्ड गीस यानी कि हंस, उनका पूरा एक झुंड रहता था। उन्हें वो वहां पर बहुत ही सेफ लगता था। सेफ समझते हैं कि बहुत ही वो अपने आप को सुरक्षित महसूस करते थे। वन ऑफ द गीस वॉज वाइज ओल्ड बर्ड, उनमें से एक बहुत ही इंटेलिजेंट और एक बहुत ही जो वृद्ध आदमी थे, वृद्ध मतलब जो इनकी एज हो जाती है, जैसे हमारे दादा दादी होते हैं वो, तो वो बहुत ही बुद्धिमान थे। ही नोटिस अ स्मॉल क्रीपर एट द फुट ऑफ द ट्री, उन्होंने नोटिस किया कि वहां पर पेड़ पर कुछ क्रीप, बहुत सारी क्रीपर्स हैं वो पेड़ से नीचे तक आ रही है। क्या होता है, हम क्रीपर को भी समझेंगे। क्रीपर होती हैं जो भी पेड़ के आसपास, ये जो लताएं कहते हैं, टहनियां कह लो, ये जो लटक रही होती हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं, क्रीपर्स। नाउ कम टू द चैप्टर अगेन। जो ओल्ड मैन थे उन्होंने, सॉरी ओल्ड गीस थे, ओल्ड गूस थे, उन्होंने नोटिस किया कि इस पेड़ पर बहुत सारी क्रीप्स लटक रही हैं और वो पेड़ के नीचे तक लटक रही हैं। ही स्पोक टू द अदर बर्ड्स अबाउट इट, उन्होंने सबसे बात की, सारे बर्ड से बात की और उन्हें समझाया, डू यू सी दैट क्रीपर, तुम क्या ये लताएं देख रहे हो, ये टहनियां देख रहे हो। ही सेड टू देम, उन्होंने जो ओल्ड मैन थे उन्होंने सबसे कहा, तुम देख रहे हो इन क्रीपर्स को, लेट अस डिस्ट्रॉय इट, उन्होंने कहा इन्हें हमें खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि अगर ये खत्म नहीं हुई तो क्या होगा। व्हाई मस्ट वी डिस्ट्रॉय इट, आस्क्ड द गीस इन सरप्राइज, सारे जो गीस थे वो पूछने लगे, लेकिन हमें इन्हें खत्म क्यों करना चाहिए, इट इज सो स्मॉल, व्हाट हार्म कैन इट डू, ये इतने छोटे तो हैं, क्या नुकसान पहुंचाएंगे हमें, क्या हमारी हानि कर सकते हैं। माय फ्रेंड्स, रिप्लाइड द वाइज ओल्ड बर्ड, जो ओल्ड मैन ओल्ड बर्ड था उसने बोला, मेरे दोस्त ये समझो, अभी तो ये तुम्हें छोटे लग रहे हैं, दैट लिटिल क्रीपर विल सून ग्रो, ये जल्दी ही बड़े हो जाएंगे, एज इट क्रीप्स अप द ट्री इट विल बिकम थिक एंड स्ट्रॉन्ग, और समय के साथ क्या होगा, ये बढ़ते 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 ये बहुत ज्यादा मोटे, फैट, थिक और स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। मुझे व्हाट ऑफ दैट, आस्क द गीस, व्हाट हार्म कैन अ क्रीपर डू अस, उनमें से एक गीस ने पूछा कि ये क्या हो रहा है, व्हाट हार्म कैन अ क्रीपर डू अस, ये क्या हार्म पहुंचाएंगे हमें क्रीपर, वो कुछ भी हमें हार्म नहीं पहुंचा सकते। गीस आपस में बात करने लगे, डोंट यू सी, replied the wise bird, तुम्हें दिखाई नहीं देता, अरे हम आपके ओल्ड ओल्ड मैन ने पूछा, एक मिनट आप सभी से मैंने रिक्वेस्ट की थी बच्चे कि आप लोग अपने स्पीकर ऑफ रखिए प्लीज, अनुद्रित, आई रिक्वेस्ट ऑल द पेरेंट्स प्लीज कीप योर स्पीकर ऑफ, इट इज डिस्टर्बिंग माई क्लास, इफ यू डोंट वॉन्ट टू टेक अ क्लास प्लीज गो आउट ऑफ द, यू जस्ट गो, यू कैन गो ऑफलाइन प्लीज, आई रिक्वेस्ट। So, don't you see, replied the wise bird, with the help of the creeper, it will be possible for someone to climb this tree. Don't you see, तुम्हें दिखाई नहीं देता, जो old man थे, जो old wise bird था, उसने समझाया, उसने पूछा, with the help of that creeper, it will be possible for someone to climb this tree. जो creepers लटक रही हैं, अभी तुम्हें छोटी लग रही हैं, लेकिन समय के साथ ये पॉसिबल है कि ये बड़े होते जाएं और ये इतनी लंबी हो जाए कि कोई भी व्यक्ति इस पे से चढ़कर ट्री के ऊपर आ जाए। A hunter can come up and kill us all.
एक कोई भी शिकारी, एक हंटर आ सकता है उस पेड़ के ऊपर चढ़कर और हमें मार सकता है। नेक्स्ट, इन द नेक्स्ट पैराग्राफ, वेल देर इज नो हरी, दे रिप्लाइड, द क्रीपर इज वेरी स्मॉल, इट वुड बी पिटी टू फाइट नाउ। उनमें से जो सारे गीस थे वो बोलने लगे, इसमें जल्दी क्या है, क्या जल्दी है। उन्होंने आपस में बात की और उन्होंने उत्तर दिया कि द क्रीपर इज वेरी स्मॉल, बहुत छोटा है क्रीपर, बहुत ही बुरी बात है कि हम इन्हें इतने छोटे में ही खत्म कर दें और खराब कर दें। डिस्ट्रॉय द क्रीपर वाइल इट इज स्टिल यंग, द ओल्ड बर्ड एडवाइज। ओल्ड बर्ड ने बोला कि इन्हें अभी खराब कर दो, इन्हें अभी नष्ट कर दो, खत्म कर दो इन क्रीपर्स को। नाउ इट इज टेंडर एंड यू कैन कट इट इजली, अभी तो ये बहुत सॉफ्ट है, टेंडर मीन्स सॉफ्ट, अभी ये बहुत सॉफ्ट है, इजली बहुत आसानी से कट जाएंगी और टूट जाएंगी। लेटर इट विल बिकम हार्ड एंड यू विल नॉट बी एबल टू कट इट, और समय के साथ ये क्या होंगी, और ज्यादा हार्ड हो जाएंगी, एकदम सख्त हो जाएंगी, स्ट्रांग हो जाएंगी, तब तुम इसे काट नहीं पाओगे। ये एडवाइस किसने दी थी, सभी मुझे चैट सेक्शन में बताएंगे, ये एडवाइस किसने दी थी, जल्दी से बताएंगे। अगर आप लोगों ने ध्यान से सुना है तो बताएंगे ये एडवाइस किसने दी थी। ओल्ड वाइज वर्ड ने बेटा कोई भी स्पीकर ऑन नहीं करेगा, चैट सेक्शन में बताए बच्चे। तमन्ना, वेरी गुड, ओल्ड वाइज बर्ड ने, वेरी गुड रॉयल, तनुज, आयुष, समर्पिता, यस यस। ये किसने एडवाइस दी थी, विनीत, प्रशांत, नीलाद्री, अनुद्री, वेरी गुड बच्चे, अर्णव, वेरी गुड, ये एडवाइस दी थी वाइल्ड ओल्ड गूस ने। चलो हम आगे चैप्टर को बढ़ाते हैं। सो आगे क्या होता है, वेल वी विल सी, वी विल सी द बर्ड्स, बट दे डिड नॉट डिस्ट्रॉय द क्रीपर। अब उन्होंने एडवाइस को तो सुन लिया था ओल्ड मैन की, सॉरी ओल्ड गूस की, बट उन्होंने उसकी एडवाइस को माना नहीं। उन्होंने बोला देखते हैं, वी विल सी। सारे बर्ड्स ने बोला देखते हैं देखते हैं, लेकिन उन्होंने उस क्रीपर को जिसे वो छोटा समझ रहे थे उसे खराब नहीं किया, उसे तोड़ा नहीं, उसे हटाया नहीं वहां से। दे फॉरगेट द वाइज ओल्ड बर्ड एडवाइस, और वो जो बर्ड की एडवाइस थी ओल्ड बर्ड की, वो उस एडवाइस को समय के साथ भूल गए। एज द क्रीपर ग्रू, इट बिगेन विंडिंग, सॉरी इट बिगेन वाइंडिंग इट्स वे अप द ट्री, और समय के साथ वो जो क्रीपर जो छोटी लग रही थी क्या होती गई, बड़ी होती गई, मजबूत होती गई और लंबी होती गई, और स्ट्रॉन्गर एंड स्ट्रॉन्गर इट बिकेम अंटिल इट वॉज एज स्ट्रॉन्ग एज अ थिक रोप। और वो इतनी स्ट्रॉन्ग हो गई समय के साथ, इतनी मजबूत हो गई कि जैसे एक थिक रोप, एक मोटी रस्सी हो जाती है, उसी की तरह वो क्रीपर थी, वो भी स्ट्रॉन्ग हो गई। वन मॉर्निंग व्हेन द गीज हैड गॉन आउट इन सर्च ऑफ फूड, अ हंटर केम टू द फॉरेस्ट। एक सुबह क्या हुआ, जब सारे गीज खाने की तलाश में इधर उधर गए थे ढूंढने के लिए, रोज जाते हैं ना सारे बर्ड्स खाना ढूंढने के लिए, तो पूरा गीज का जो फ्लॉक था वो भी खाने को ढूंढने के लिए चले गए। अ हंटर केम टू द फॉरेस्ट, एक हंटर था जो उस जंगल में आया। सो दिस इज वेयर द वाइल्ड गीज लीव, ही सेड टू हिमसेल्फ, और उस हंटर ने अपने आप से कहा, ओ तो ये यहाँ पर रहते हैं सारे जंगली जो हंस है, इस पेड़ पर रहते हैं। व्हेन दे कम बैक इन द इवनिंग आई शैल कैच देम, और उस हंटर ने क्या प्लानिंग बनाई कि जब शाम को ये सारे गीस का झुंड लौट कर आएगा, फ्लॉक लौट के आएगा, मैं इन सबको क्या कर लूंगा, उन सबको पकड़ लूंगा, कैच कर लूंगा। द हंटर क्लाइंब अप द ट्री विद द हेल्प ऑफ द क्रीपर, और जो शिकारी था उसने पेड़ पर क्लाइंब किया, वो उस पर चढ़ने लगा उस क्रीपर की सहायता से, क्योंकि क्रीपर तो बहुत स्ट्रांग थी और वो एक ह्यूमन बीइंग का वेट उठा सकती थी। तो उसने क्रीपर की सहायता से अपने आप को ऊपर पुल अप किया और उस पेड़ पर चढ़ गया। ही गॉट टू द टॉप एंड स्प्रेड हिज नेट देयर,
उसने क्या किया, वो एकदम टॉप पे पहुंच गया ट्री के, और उस पर सारा जो जाल था, उसका नेट था, जो गीस के लिए वो लगाने वाला था, वो सारा हिला दिया। देन ही क्लाइंड डाउन एंड वेंट अवे, और फिर वो नीचे उतरा, वहां से चला गया, जाल बिछाकर वो वहां से चला गया। इन द इवनिंग द गीस रिटर्न होम। जब शाम को सारे गीस का झुंड लौट कर आया घर पर, अपने खाने को लेकर आया था वो तो ढूंढ कर, दे डिड नॉट नोटिस द नेट। किसी ने भी नोटिस नहीं किया, किसी ने भी ध्यान नहीं दिया उस नेट पर। एज दे फ्लू इन टू द ट्री दे वर ट्रैप्ड, और जैसे ही वह उड़कर अपने घर की जो ट्री के अंदर जाने लगे, तो वो सब किसमें अटक गए, ट्रैप हो गए। किसमें फंस गए, किसमें फंसे थे सब मुझे बताएंगे आप चैट सेक्शन में। किसमें फंस गए थे जो बर्ड्स, सॉरी सारे गीस थे जो, बताएंगे सभी चैट सेक्शन में। नेट में, अनुद्रित, वेरी गुड, रॉयल, वेरी गुड, तन्वी, अर्णव, विनीत, समर्पिता, रिया, वेरी गुड। चलो अच्छे से सुन रहे हो आप लोग, है ना, वेरी गुड। ओके, नीलाद्री, शाबाश, जिनेश, नेट, वेरी गुड बच्चे, अच्छी बात है आप लोग मुझे ध्यान से सुन रहे हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो वो सभी जो गीस का झुंड था वो ट्रैप हो गया नेट में। दे स्ट्रगल हार्ड टू गेट आउट बट कुड नॉट। वो बहुत स्ट्रगल कर रहे थे, बहुत कोशिश कर रहे थे कि हम इस जो जाल में फंस गए उससे बाहर निकल जाएं, लेकिन उनका स्ट्रगल, उनका संघर्ष, वो इतनी कोशिश करने के बावजूद भी वो जाल से बाहर नहीं निकल पाए। हेल्प हेल्प क्राइड द गीस, और उन्होंने, वो क्या चिल्ला रहे थे, मदद करो मदद करो। सारे जो गीस थे वो चिल्ला रहे थे, रो रहे थे। वी आर कॉट इन द हंटर्स नेट, हम एक शिकारी के जाल में फंस गए हैं, प्लीज हेल्प। ओ व्हाट शैल वी डू, हम क्या करेंगे अब, या हमें क्या करना चाहिए, प्लीज कोई मदद करो। सारे जो बर्ड्स से देखो कैसे रो रहे हैं, है ना, ये देखो इनके टीयर्स, बेचारे बहुत परेशान है। लेकिन डोंट मेक अ फस नाउ, सेड द वाइज ओल्ड बर्ड। जो वाइज ओल्ड बर्ड था वो बहुत ही समझदार था, क्योंकि उसकी एज भी ज्यादा थी। जैसे हमारे दादा दादी हमारे बहुत समझदार होते हैं, हमें एडवाइस करते हैं ना, जो वाइज ओल्ड बर्ड था वो बहुत समझदार था। उन्होंने बोला, शोर मत करो, गड़बड़ मत करो, आराम से सोचो, सब ठीक हो जाएगा। डोंट मेक अ फस नाउ, इतना शोर नहीं करो। लॉन्ग एगो आई टोल्ड यू टू डिस्ट्रॉय द क्रीपर, मैंने बहुत समय पहले तुम्हें क्या कहा था, इस क्रीपर को काट दो, खत्म कर दो। बट यू डिड नॉट, लेकिन तुमने नहीं किया, तुमने मेरी बात नहीं मानी। नाउ सी व्हाट हैज हैपेंड, अब देखो क्या हो गया है। टुमारो मॉर्निंग द हंटर विल कम बैक एंड किल अस ऑल, अब कल सुबह क्या होगा, वो हंटर आएगा, हमें मारेगा और हमें खत्म कर देगा और हम सबको ले जाएगा। वी वर फुलिश, वेप द बर्ड्स, सारे बर्ड्स रोने लगे और कहने लगे, हम तो फुलिश है, हम तो एकदम बेवकूफ थे, और सारे बर्ड सिर्फ रो रहे थे। वी आर वेरी सॉरी, वी डिड नॉट लिसन टू यू, हमें माफ कर दो, हमने आपकी बात नहीं मानी, आपने जो एडवाइस दी थी हमने उस बात को नहीं सुना। प्लीज टेल अस व्हाट टू डू, अब प्लीज बताइए वाइज ओल्ड बर्ड, हम क्या करें, हमें क्या करना चाहिए। देन लिसन केयरफुली रिप्लाइड द वाइज बर्ड, जो ओल्ड बर्ड था उसने कहा, ध्यान से सुनो मेरी बात को, और व्हेन द हंटर कम्स यू मस्ट ऑल प्रिटेंड टू बी डेड, जब कल जब वो शिकारी आएगा तो तुम क्या करोगे, सब प्रिटेंड करोगे, प्रिटेंड मीन्स नाटक करोगे, कि ड्रामा करके दिखाओगे कि तुम सब मर गए हो, यू आर डेड, जस्ट लाई स्टिल और वहां पर लेटे रहना, हिलना मत। द हंटर विल नॉट वॉन्ट डेड बर्ड्स, और जो हंटर है, शिकारी है, वो मरे हुए बर्ड्स का क्या करेगा, वो कुछ नहीं करेगा। ही विल थ्रो अस टू द ग्राउंड, और वो सबको जमीन पर फेंक देगा। इट विल देन बी इजी फॉर हिम टू क्लाइम डाउन, देन उनके लिए इजी हो जाएगा वहां से। इट ही विल थ्रो
us to the ground और हम सबको वहां पर हमें फेंक देगा. Collect the dead birds and take them home. अगर हम वहां पर हिलते रहे तो वो सारे बर्ड्स को इकट्ठा करेगा और ले जाएगा. तो आप नाटक करना कि आप मर गए हैं जब वो नेट खोलेगा और सारे सबको वो बर्ड्स को जमीन पर फेंक देगा, क्योंकि कोई भी डेड बर्ड्स को क्या करेगा, कुछ नहीं, तो वो फेंक के चला जाएगा. When the last of us has been thrown down, we must quickly get up and fly away. जब तक वो लास्ट वाले बर्ड्स को भी जाल से बाहर निकाल कर फेंक ना दे या निकाल ना दे, तब तक हमें चुपचाप रहना है. और उसके बाद जैसे ही वो लास्ट बर्ड को निकाल देगा, हमें सबको जल्दी से उड़ जाना है एक साथ. In the morning, the hunter came to the tree and climbed up. He looked at the geese in the net. ये प्लानिंग बनाई थी किसने, जो वाइज ओल्ड बर्ड थे, उन्होंने ये एडवाइस दी थी कि हम एक एक्टिंग करेंगे कि हम जाल के अंदर है और जैसे ही वो हंटर आएगा वो देखेगा, हमें एक्टिंग करनी है कि हम मर गए, और वो सारे बर्ड्स को जब निकाल कर बाहर देखेगा कि कोई जिंदा है कि नहीं और हमें बाहर निकाल निकाल के फेंकेगा, तो हम क्या करेंगे, जब तक वो एंड वाले बर्ड को निकाल कर बाहर नहीं कर देगा तब तक हम चुपचाप प्रिटेंड करेंगे कि हम मर गए हैं, और जैसे ही वो सारे बर्ड्स को बाहर निकाल देगा हम उड़ जाएंगे फटाफट से. अगली सुबह जब हंटर वहां पर आया, वो फिर से ट्री पर चढ़ने लगा. He looked at the geese in the net. उसने देखा कि इस नेट में तो बहुत सारे गीज हैं. वो बहुत खुश होने लगा. They are all dead, he muttered to himself. और उसने से muttered किया. अब muttered word हम क्लास में हर बार यूज करते हैं. सब बच्चे मुझे muttered का पहले मीनिंग बताएंगे. ये मैंने थाउजेंड ऑफ टाइम्स इस वर्ड का मीनिंग आप लोगों को बताया है, तो सभी चैट सेक्शन में मुझे इसका मीनिंग बताएंगे प्लीज. अनुद्रित मरमर, वेरी गुड. तमन्ना, स्पोकन इन अ लो टोन, वेरी गुड. रॉयल विस्पर, वेरी गुड. रिया मरमर, मरमर एंड विस्पर. आयुष, वेरी गुड. देवर्गिया मरमर. विनीत गुरंग मरमर, वेरी गुड. सो आई होप यू आर स्टिल रिमाइंड द वर्ड्स विच वी हैव डन इन द क्लास. वेरी गुड प्रदीप्ता, तन्वी, ऑल आर करेक्ट. चंद्रिमा मरमर, अर्नव, वेरी गुड. अनिक, प्रशांत, वेरी गुड. शॉमिक, विस्पर, जिनेश, वेरी गुड. एलिस मरमर, जिनेश विस्पर की स्पेलिंग गलत थी बेटा, कोई बात नहीं. ओके, तो हम शैल वी मूव फर्दर. तो क्या हुआ अब एंड में देखिए. इन द मॉर्निंग जब वो आया, उसने देखा कि ये तो सब मर गए हैं. उसने अपने आप से मटर्ड किया, मतलब लो टोन में विस्पर किया, बुदबुदाया, वो अपने आप से बड़बड़ाया कि ये तो सब मर गए हैं. He threw them out of the net one by one. और उसने सबको बाहर निकाल कर फेंकना एक एक करके शुरू कर दिया हंटर ने. The birds lay still until the last one had been thrown down. जो birds थे वो जमीन पर यूं ही लेटे रहे और एक्टिंग करने लगे कि वो मर गए हैं. वो तब तक लेटे रहे जब तक सारे birds बाहर ना आ गए नेट पे. Then all at once, और फिर अचानक एक साथ They got up. और वो उठे, flapped their wings and flew away. Flap मतलब जो उन्होंने अपने विंग्स को फड़फड़ाया, आगे पीछे किया और एक साथ वो उड़ गए. The hunter was taken up by surprise. जो हंटर था, शिकारी था, वो एकदम सरप्राइज हो गया. अब सरप्राइज के लिए मैंने एक और क्लास में वर्ड बताया, वो भी सब मुझे लिख के बताएंगे क्या बताया हुआ है सरप्राइज के लिए भी. मैंने क्लास में वर्ड बहुत बार यूज किया हमने ये वर्ड बेटा, चैट सेक्शन में जल्दी बताएंगे. जल्दी से बताएंगे. अमेज, वंडर, अमेज, वेरी गुड. हातिम, हातिम, वेरी गुड. चंद्रिमा, प्रशांत, वेरी गुड. प्रदीप, शोवन, देवर्गिया, ऑल आर करेक्ट. अर्नव, गुड. एलिस, वेरी गुड. तमन्ना, वंडर. अनुद्रित, ऑल आर करेक्ट. गिनीस, अमेज, अमेजिंग. तन्वी, वेरी गुड. अनिक, गुड. आयुष, बैद्या, वेरी गुड. नयन, वेरी गुड बच्चे, अमेजिंग, अमेज. दीपिका सिन्हा, करेक्ट, ऑल आर करेक्ट. अर्घदित्य, वेरी गुड, अमेजिंग. सो वो जो शिकारी था वो एकदम सरप्राइज हो गया, शॉक्ड हो गया.
फ्रॉम द टॉप ऑफ द ट्री ही वॉज ऑल द गीज फ्लाई अवे. उसने ट्री के ऊपर से देखा कि सारे जो गीज का झुंड था वो तो उड़ गया, और वो शॉक्ड रह गया कि ये क्या हुआ. और एंड में उसके हाथ में कुछ भी नहीं आया उस शिकारी से. सो दिस इज आवर स्टोरी कम्स टू एन एंड. I hope you understand the whole story, and flying together is the story of a flock of geese who how got rid of from the hunter and saved themselves because they help each other, they listen their old wise bird. So at the end of the story, क्या इस कहानी से हमें लेसन मिलता है? आप मुझे आप चैट सेक्शन में फिर से बताएंगे कि इस कहानी से हमें लेसन क्या मिला. सब अपने अपना, बेशक आप हिंदी में लिख के दे सकते हैं, मतलब जो हम मैसेज में लैंग्वेज यूज करते हैं उसमें बता सकते हैं कि इस कहानी से हमें लेसन क्या मिला है. जल्दी बताएंगे सभी चैट सेक्शन में. अभी भी हमारे पास पूरे 25 मिनट्स है. अब इसमें हम डिस्कशन करेंगे स्टोरी के बाद, स्टोरी के ऊपर. ओके, मैं चैट सेक्शन में आ जाती हूँ. ठीक है. समर्पिता ने बताया है कि हमेशा बड़ों की बात माननी चाहिए. वेरी गुड समर्पिता. आयुष वैद्य, बड़ों की बात माननी चाहिए. वेरी गुड. तमन्ना, हमको बड़ों की बात सुनना चाहिए. एलिस, हमें अपने बड़ों की बात एडवाइस को मानना चाहिए. विनीत, हमेशा बड़ों की बात मानना चाहिए. वेरी गुड. पेरेंट्स की बात मानना चाहिए. चंद्रमा, नीलाद्री, वी शुड ओबे एल्डर्स. वेरी गुड. ओके, रिस्पेक्ट एल्डर्स. वेरी गुड तनुज. सो इस स्टोरी से हमें यही सीख मिलती है कि हमें अपने बड़ों की बात सुनना चाहिए, क्योंकि वो जो भी बताते हैं हमारे भले के लिए बताते हैं, है ना. ऐसा होता है कई बार हम अपने पेरेंट्स की नहीं सुनते, या क्लास टीचर की, या अपने सब्जेक्ट टीचर्स की नहीं सुनते, और कई बार हमें उसकी नुकसान झेलना पड़ जाता है, या कई बार हम किसी मुसीबत में फंस जाते हैं क्योंकि उनकी बात नहीं सुनते, या कोई चोट लग जाती है जब उनकी बात नहीं सुनते. तो हमेशा अपने बड़ों की बात हमें सुननी चाहिए. और अब इस स्टोरी में किसी को कोई ऐसी चीज है जो बच्चे समझ ना आई हो, तो आप मुझे चैट सेक्शन में पूछ सकते हैं किसी वर्ड का मीनिंग, कोई स्टोरी की बात जो आपको ना समझ में आई हो, आप प्लीज मुझे बताओ. मैंने नहीं सुना बेटा. बीच में स्पीकर ऑफ रखेंगे सभी, सिर्फ चैट सेक्शन में बोलेंगे बच्चे. सभी बच्चे चैट सेक्शन में बोलेंगे. कोई भी बच्चा बिना मतलब उसके बोलना नहीं है बच्चे, किसी को भी. चौमी घोष को कोई प्रॉब्लम नहीं है. हाँ, अच्छा, सब समझ में आ गया बच्चे. दे बरगिया सिना. नो मैम, कोई इशू नहीं है कोई वर्ड का मीनिंग, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में मैं ये सोच रही हूँ कि हम न्यू वर्ड्स और क्वेश्चन आंसर एक साथ करेंगे. आज मैं न्यू वर्ड्स नहीं कराऊंगी क्योंकि मैं सिर्फ स्टोरी समझा रही हूँ. और ओके, तमन्ना को नो इशू, समर्पिता को नो मैम, स्वामी नो मैम, नीलाद्री नो मैम, देवर्गिया नो मैम, शिशुवंशना नो मैम, रिया हम बड़ों की बात माननी चाहिए. वेरी गुड. प्रशांत नो मैम. मैम मैंने फॉल्स नहीं सुना. फैसला, फल से नहीं सुना. फल से मतलब बच्चे दोबारा एक बार लिखो क्या नहीं सुना आपने. नो मैम. नो मैम. रिया नो मैम. बोलो बच्चे, बोलो. आयुष चैट पे बताओ बेटा, स्पीकर पे नहीं बोलोगे बच्चे. मैंने यही कहा तो शुरू में भी क्लास में, प्लीज अपने स्पीकर्स को ऑफ रखेंगे, बीच में नहीं बोलेंगे बच्चे. आप सिर्फ चैट में बोलिए क्योंकि ये डिस्टर्ब होती है ना इससे क्लास बच्चे, है ना. अच्छा, प्रदीप धर, प्रदीप्ता धर. फर्स्ट मीन्स बेचा कोई शोर होता है, कुछ गड़बड़ हो जाती है, तो जो वाइज ओल्ड बर्ड थे उन्होंने यही कहा था, डोंट मेक अ फर्स्ट. फर्स्ट मीन्स गड़बड़ मत करो, शोर मत करो, एकदम पैनिक मत हो जाओ.
और वो सभी गीस को समझा रहा था जब वो चिल्ला रहे थे हेल्प हेल्प और रो रहे थे कि कोई हमारी मदद करो मदद करो। तो ओल्ड वाइज बर्ड ने यही बोला कि फस मत करो, शोर मत करो, गड़बड़ मत करो, परेशान मत हो, एवरीथिंग विल बी फाइन। अर्णव त्रिवेदी, नो दीपराज, नो मैम, नो मैम, नो मैम। सबको स्टोरी समझ में आ गई बच्चे? बड़ों की बात सुननी चाहिए मैम। नयन आप लेट ऑनलाइन हुए बच्चे, इसमें अब मैं स्टोरी पूरी तो दोबारा नहीं बता पाऊंगी, बट फिर भी चलो मैं एक बार कोशिश करती हूँ। ये स्टोरी है, एक पूरा फ्लॉक था गीज का और वो एक साथ एक पेड़ पे रहते थे और उस पेड़ पर वो बहुत सेफ महसूस करते थे। अब क्या हुआ, एक दिन एक हंटर आया, कुछ दिन पहले ही ओल्ड वाइज बर्ड ने बोला था कि एक क्रीपर लटक रही है ट्री के पास से, इसे काट दो क्योंकि अगर ये लंबी होती जाएगी तो कोई भी शिकारी आकर इस पेड़ पर चढ़ जाएगा आसानी से क्रीपर की सहायता से, और हमारे को मतलब ऊपर चढ़कर वो हमारा शिकार कर लेगा, हमें पकड़ के जाल में ले जाएगा। कुछ दिन पहले ही एक ओल्ड वाइज बर्ड ने ये एडवाइस दी थी, बट किसी ने उनकी बात किसी ने भी नहीं सुना कि उन्होंने इतना ग्रांटेड लिया उस चीज को कि कर लेंगे, क्या दिक्कत है, इतनी छोटी सी तो क्रीपर है, क्या प्रॉब्लम करेगी, कोई हार्म नहीं पहुंचाएगी, समय के साथ हम कर देंगे इसको। मतलब होता है ना, कई बार हम चीजों को टालते रहते हैं, हो जाएगा ठीक है टाइम के साथ हो जाएगा, बट क्या हुआ, समय के साथ वो क्रीपर इतनी लंबी इतनी स्ट्रांग हो गई, वो एक रोप की तरह मजबूत हो गई। और एक दिन एक हंटर आया और उस ट्री के ऊपर चढ़कर उसने जाल बिछा दिया, और जब उस समय सारे गीस का जो फ्लॉक था वो खाने की तलाश में गया था, उस खाने की तलाश को जब वो लौट के आया तो शिकारी तो जाल बिछा चुका था उस ट्री पे। अब वो उस जाल में बिना नोटिस किए, उन्होंने तो नोटिस नहीं किया, वो आकर अपने घर में जा ही रहे थे, सारे गीस उसमें फंस गए। अब क्या हुआ, वो रोने लगे, हेल्प हेल्प रोने लगे, लेकिन जो वाइज ओल्ड जो वो था गूस, उसने बोला कि पैनिक मत करो, गड़बड़ मत करो, शोर मत करो, सब ठीक हो जाएगा। और फिर उन्होंने एक प्लान बनाया कि जब कल हंटर आएगा हमें चेक करेगा हम जिंदा है कि नहीं है, तो फिर हम उस टाइम हम प्रिटेंड करेंगे, एक्टिंग करेंगे कि हम मर गए, और वो धीरे धीरे जब निकाल कर हमें जमीन पे फेंकने लगेगा, जब तक एंड का बर्ड भी बाहर नहीं आ जाएगा तब तक हम एक्टिंग करेंगे कि हम मर गए, और जैसे ही सारे बर्ड्स बाहर आ जाएंगे तो फिर हम एक साथ उड़ेंगे और जान अपनी बचा लेंगे। जब ऐसी प्लानिंग के साथ ही उन्होंने ये काम किया और उन्होंने देखा कि जो जो हंटर है वो तो देखता रह गया, वो सरप्राइज हो गया, अरे ये क्या हुआ, ये तो एक्टिंग कर रहे थे। तो ये स्टोरी है फ्लाइंग टुगेदर, एक साथ उड़ने की, कि इसमें दो हमें लेसन मिलते हैं। अब आप मेरी बात को प्लीज ध्यान से सुनेंगे, मैं भी बताऊंगी चैट सेक्शन में बच्चों की क्वेरीज आ रही है, मैं सॉल्व करूंगी इस चीज में। दो हमें लेसन मिलते हैं इस स्टोरी से, एक तो हमें बड़ों की बात माननी चाहिए, उनकी बातों को सुनना चाहिए, क्योंकि हमेशा बड़े हमारी एडवाइस जो हमें एडवाइस देते हैं हमारे भले के लिए देते हैं, कोई टीचर देती है या आपके पेरेंट्स देते हैं या आपके दादा दादी देते हैं, नाना नानी देते हैं, घर का कोई भी बड़ा भाई बहन भी आपको कोई एडवाइस देता है तो उसे सुनना चाहिए, मानना चाहिए, ठीक है। और दूसरी बात जो इस चैप्टर से हमें एक लेसन मिलता है कि हमें एक साथ रहना चाहिए, एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए, क्योंकि एक दूसरे की हेल्प करते हैं, यूनिटी इज स्ट्रेंथ। हमने कई बार एक स्टोरी सुनी है ना कि एक साथ रहने से हम बड़े से बड़ा काम भी आसानी से कर सकते हैं, तो एक साथ रहना चाहिए, बड़ों की बात सुननी चाहिए, ये इस पूरी स्टोरी का लेसन और थीम था। अब हम मैं चैट सेक्शन में क्वेरीज ले लेती हूँ। तनुज मजुमदार, यस मैम समझ गया। नयन अब आपको स्टोरी समझ में आ गई, प्लीज मुझे चैट सेक्शन में बताए बेटा। चंद्रिमा यस, समर्पिता यस मैम, स्टोरी बहुत अच्छे से समझ आ गई, थैंक यू बच्चे, वेरी गुड। अर्घदित्य यस मैम। रिया मैम, डिस्ट्रॉय का मीनिंग क्या है? रिया डिस्ट्रॉय मीन्स कोई भी चीज नष्ट कर देना, बर्बाद कर देना, खराब कर देना, खत्म कर देना। इस स्टोरी में डिस्ट्रॉय वर्ड यूज हुआ है कि जो क्रीपर थी जो वाइज ओल्ड बर्ड ने बोला था इसे काट दो, डिस्ट्रॉय कर दो या खत्म कर दो, और जो और गीस थे उन्होंने नहीं सुनी थी, तो इस स्टोरी में डिस्ट्रॉय का मतलब है उसे खत्म करने से। प्रशांत यस मैम, जयता यस मैम, नयन मैम आ गई ओके, कुहली यस मैम, प्रदीप्ता धर यस, हाथिम यस, नीलाद्री यस मैम समझ आ गई ओके, दीपिका सिन्हा यस मैम, स्टोरी पूरी समझ में आ गई ओके, तमन्ना मैम बट मुझे वाइंडिंग में प्रॉब्लम है,
तेज हवा. अब अगर हम स्टोरी में जाएंगे, मैं बताती हूँ बच्चे. कहाँ का ये वर्ड? अब स्टोरी में आ जाते हैं. यहाँ है ये विंडिंग वाइंडिंग बोर्ड. दे फॉरगेट द वाइज ओल्ड बर्ड एडवाइस. वो जो ओल्ड बर्ड, जो वाइज बर्ड की एडवाइस थी उसको भूल गए. एज द क्रीपर ग्रू, और जो क्रीपर थी वो बहुत तेजी से बढ़ने लगी. इट बिगन वाइंडिंग इट वे अप द ट्री. और वो ट्री पर वाइंडिंग मतलब घूमते हुए गोल गोल ऊपर की ओर बढ़ने लगी. वाइंडिंग मीन्स यहाँ पर है कि गोल गोल वाइंड, जैसे घूमती है ना हवा घूमती है, वैसे ही गोल गोल वो घूम कर जो क्रीपर थी वो ट्री पर चढ़ने लगी, आगे बढ़ने लगी. आई होप ये वर्ड तुम्हें समझ में आ गया होगा. अनुद्रित भी सेम क्वेरी पूछ रहा है. बेटा आई होप तुम्हें मीनिंग समझ में आया होगा. विनीत, यस मैम स्टोरी पूरी समझ आ गई. नीलाद्री मैम आपकी आवाज कम गई है, कम हो गई है मेरी आवाज, अभी ठीक आ रही है बच्चे? आयुष, यस मैम. अर्णव मैम, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्ट्रगल? स्ट्रगल होता है बेटा, हम किसी चीज के लिए कोशिश करते हैं. जैसे हम स्कूल में कोई रेस हो रही है या कहीं हम लटके हुए हैं, तो अपने आप को हम लटके हुए हैं उसको ठीक पोजीशन में लाने के लिए कोशिश करते हैं, स्ट्रगल करते हैं, बहुत ज्यादा जोर लगाते हैं, उसे ही कहते हैं स्ट्रगल करना, संघर्ष करना, कोशिश करना, या अपनी खुद की मदद करना, या कुछ जीतने पाने के लिए जब हम कोई मेहनत करते हैं उसे ही कहते हैं स्ट्रगल बेटा. जैसे कुछ बनने के लिए हम मेहनत करते हैं ना, क्लास में अच्छे नंबर लाने के लिए हम जो मेहनत करते हैं, स्ट्रगल करते हैं, उसे ही कहते हैं स्ट्रगल. ओके, अनुद्री सहा, यस मैम. तमन्ना, यस मैम अभी समझ में आई है. ओके, अब समझ में आ गई. समर्पिता मैम, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फ्लैप? फ्लैप मींस जो बर्ड्स होते हैं अपने विंग्स को ऐसे आगे पीछे करके उड़ते हैं ना, उसे कहते हैं फ्लैप. फ्लैप का हिंदी मीनिंग है फड़फड़ाना, विंग्स को मूव करना ऊपर नीचे आगे पीछे. ओके, नीलाद्री मैम अभी भी आवाज नहीं आ रही. बेटा मेरी तरफ से आवाज आई होप सभी को आ रही होगी. यस मैम स्टोरी बहुत अच्छे से समझ आ गई. अनेक, दीपिका सिन्हा मैम, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फर्स्ट? फर्स्ट का मीनिंग मैंने दीपिका बताया था. इस स्टोरी में वाइज ओल्ड बर्ड कहता है कि फर्स्ट मत करो, डोंट मेक अ फर्स. फर्स्ट मीन्स कोई गड़बड़ शोर मत करो, परेशान मत हो, पैनिक मत हो, और सब ठीक हो जाएगा. फर्स्ट मीन्स एग्जैक्टली मीनिंग होता है कोई भी शोर करना, एकदम तेज चिल्लाने की जरूरत नहीं है. डोंट बी ब्रुहा और यू एंड क्राई फॉर द रीजन. किसी चीज के शोर चिल्लपो और कोई शोर मचाने की जरूरत नहीं है, ठीक हो जाएगा. बट मैम मुझे तो आ रही है, तमन्ना को आवाज आ रही. हो सकता है नीलाद्री की साइड से थोड़ा स्पीकर बेटा अपने मोबाइल का तेज करो, आ जाएगी. ओके मैम. समर्पिता मैम, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पिटी? पिटी होता है किसी पे, हमें जब बुरा लगता है किसी के लिए, कोई किसी पे दया आती है, या किसी के लिए हमें दुख होता है. जैसे हम किसी को पेन में देखते हैं, या किसी चीज को हम छोटा समझते हैं उसके लिए हमें बुरा लगता है, और लगता है हमें इसकी हेल्प करनी चाहिए, दया आना किसी पे, उसे कहते हैं पिटी. वी फील मर्सी फॉर समवन. अब अगर किसी को हम पेन में देखते हैं या किसी को बुरा फील करते हुए देखते हैं, तो हमें उस पर दया आना, या उसके लिए बुरा फील होना, या उसके लिए दुखी होना, या मर्सी आना. अर्णव मैम अभी समझ आई है. अच्छा, जिनेश मटर्ड. मटर्ड मींस मैंने बताया था बेटा विस्पर होता है. फिर किसी ने स्पीकर ऑन कर लिया. आयुष स्पीकर बच्चे बंद रखो. तो मटर्ड मीन्स विस्पर, बुदबुदाना, बड़बड़ाना आपस में लो टोन में, बहुत थोड़ी सी आपस में. क्लास में तुम क्या करते हो जब मैं बोलती हूँ स्टॉप विस्परिंग, तो आपस में एक दूसरे के कान में कुछ कह रहे होते हैं ना, उसे कहते हैं मटर्ड. बड़बड़ाना, बुदबुदाना, धीरे आवाज में बात करना, स्पीक इन अ लो टोन, लो वॉइस में बात करना. मैम स्पीकर पूरा फुल है. अच्छा ठीक है, मैं कोशिश करती हूँ और थोड़ा लाउड बोल सकूँ. ओके मैम अब सब क्लियर है, थैंक यू मैम. ओके मैम अब आप मेरा होमवर्क सुनेंगे. आप क्या करेंगे, आप सारा दोबारा इस चैप्टर को एक बार रीड करेंगे, जो स्टोरी मैंने समझाई थी उसको दोबारा रिकॉल करेंगे. और अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम इसके न्यू वर्ड्स और क्वेश्चन आंसर एक साथ करेंगे. सबको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, फिर जो क्वेरीज होगी हम लेंगे. अब मैं जो नेक्स्ट सेशन है मेरा ट्यूसडे को है,
तब तक आप इसके न्यू वर्ड्स जो हैं वो अच्छे से समझेंगे जितने हैं, बाकी तो मैं सब करवाऊंगी आपको, लेकिन उसके न्यू वर्ड्स की स्पेलिंग, डिफिकल्ट वर्ड की स्पेलिंग लर्न करेंगे और अपने मम्मी पापा से बोलेंगे कि हमें डिक्टेशन बोले। वो मुझे भेजने की जरूरत नहीं है, आप अपने पास रखेंगे, जब भी स्कूल खुलेगा मैं डेफिनेटली उनको चेक करूंगी। और हॉलीडेज होमवर्क भी बेटा भेजने की जरूरत नहीं, क्योंकि मोबाइल पे चेक करना है, आई थिंक सभी पेरेंट्स समझ सकते हैं, मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है मोबाइल में एक एक खोलना और चेक करना। अगर आपको भेजना है फिर भी होमवर्क, तो बहुत मुश्किल है मोबाइल पे हमारे लिए चेक करना ना, एक एक बच्चे के 30-30 पेजेस है, तो प्लीज जिसको समझिए होमवर्क पे चेक करना मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है। एंड आई यूज स्पेक्स और मैं इतनी देर मोबाइल यूज भी नहीं कर सकती कि मैं एक एक बच्चे के 30 पेजेस को चेक कर पाऊँ। आप चिंता मत कीजिए, स्कूल खुलेगा मैं हर बार होमवर्क चेक करती हूँ, डेफिनेटली मैं ये होमवर्क भी आपका चेक करूँ, उसके लिए आप पैनिक मत होइए। आई नो बहुत मेहनत के साथ सब बच्चों ने होमवर्क किया है, आप उसकी टेंशन ना लें, मैं चेक जरूर करूंगी स्कूल खुलने के बाद, ठीक है। और जो भी मैं काम भेज रही हूँ उसके लिए जरूरत नहीं है आप मुझे वापस उसको भेजिए, मैं चेक करूंगी। आपने डिक्टेशन ली है दैट इज वेल एंड गुड, और मैं क्लास में सारा काम चेक करूंगी, चाहे मुझे 10 दिन लगे उस काम को चेक करने में, बट मैं श्योरली करूंगी, आई प्रोमिस अबाउट दैट। सारे पेरेंट्स आई थिंक समझ सकते हैं कि मोबाइल पे इतना काम चेक करना, 86 बच्चों का, 5th AB के दोनों 86 बच्चे, उनका 30-30 पेजेस चेक करना मेरे लिए इजी नहीं है। तो प्लीज होमवर्क का पैनिक मत कीजिए, मैं चेक करूंगी, ठीक है। फिर भी मैं चैट सेक्शन में ले लेती हूँ, अगर किसी की क्वेरी है इस चैप्टर से रिलेटेड या कोई भी ऑनलाइन आने से रिलेटेड, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई सेशन लेने में? ओके मैम, अब सब क्लियर है, थैंक यू समर्पिता। ओके मैम, रिया मैम, गीज का मतलब क्या है? ओके चलो मैं एक बार फिर से ये बता देती हूँ, इसमें कुछ वर्ड्स आए थे उनके मीनिंग, मैं दोबारा से इसको स्लाइड को दिखाऊंगी बेटा, दोबारा से देखेंगे। बच्चे स्पीकर कौन ऑन कर रहा है? बच्चे प्लीज स्पीकर अपना बंद रखिए, प्लीज अनेक स्पीकर बंद, अनेक स्पीकर ऑफ रखो बच्चे प्लीज। ओए अन्ना, स्मिता स्पीकर ऑफ रखेंगे प्लीज, आपस में बच्चे। स्मिता मैम मेरा नहीं हो रहा। ओके मैं करती हूँ, आप बीच में नहीं बोलो बच्चे, ठीक है। हाँ मैं किसी का मीनिंग बता रही थी आप लोगों को, थैंक्स मैम, थैंक यू मैम। मैम सब सारे सब्जेक्ट का ही क्या नहीं भेजना होगा? नहीं बेटा, मेरे को सारे सब्जेक्ट का तो आप अपने टीचर से पूछिए, मैं अपने सब्जेक्ट की कह रही हूँ कि मेरे लिए मोबाइल पे चेक करना बहुत डिफिकल्ट टास्क है, 30 पेजेस का काम है, कई बच्चों का 15-15 पेजेस का काम है, मैं अपने होमवर्क की बात कर रही हूँ। अगर आपको भेजना है ये डेली का काम तो आप उस पर भेज सकते हैं गूगल क्लासरूम पे, क्योंकि और वो भी एक फॉर्म में भेजेंगे जिसमें पेन चलना इजी होगा मोबाइल पे, क्योंकि कई पेरेंट्स किसी और फॉर्म में भेज देते हैं, वो स्क्रीनशॉट लेना फिर चेक करना फिर आपको भेजना बहुत डिफिकल्ट काम। कोई बात नहीं, आप होमवर्क की टेंशन नहीं लीजिए, आप क्लासेस ऑनलाइन लीजिए, कोई क्वेरी हमसे पूछिए, होमवर्क की टेंशन नहीं लीजिए, वो हम चेक करेंगे, हमारा काम है वो, ठीक है। और ओके मैम, थैंक यू थैंक यू थैंक यू, नो मैम कोई प्रॉब्लम नहीं, मैम अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, थैंक यू। मैं अभी आपको मीनिंग बता रही थी, कुछ न्यू वर्ड्स आए थे जो आप लोगों को मीनिंग नहीं समझ में आ रहे हो, तो मैंने ये बताया था कि पार्ट्स ऑफ द ट्री है, इसमें देखिए मैं हमने पहले भी एक चैप्टर में पढ़ा था ट्रंक का वर्ड, ट्रंक होता है जो जितना भी ये नीचे का ब्राउन एरिया है, द आर्म्स सॉरी द बॉडी ऑफ द ट्री, ये हमने किसी चैप्टर में 4th क्लास में पढ़ा है, मुझे अभी याद नहीं आ रहा, शायद किसी बच्चे को याद हो तो मुझे चैट सेक्शन में बताएंगे, कि हमने ये ट्रंक वर्ड पढ़ा है द बॉडी ऑफ द ट्री। फिर है ब्रांच, ब्रांच ब्रांचेस को कहते हैं द आर्म्स ऑफ द ट्री, ये जो लिखली हुई है ना, ये देखिए अभी मैं दिखाती हूँ आपको, ये सारी आर्म्स है, उसके हाथ है समझ लो, उसकी बाजू है, इसे कहते हैं हम ब्रांचेस। फिर है गूस, गूस होता है एक हंस, ये देखो कितना ब्यूटीफुल हंस है ये, और गूस कहते हैं एक को, और इसका प्लूरल होता है गीज, गीज मतलब बहुत सारे हंस, इसमें प्लूरल में ईएस नहीं लगेगा, गूजिस नहीं होगा, गीज हो जाएगा, डबल ओ होता है तो मैंने बताया हुआ है यहाँ पर डबल ई हो जाता है ना, जैसे फुट का पीट हो जाता है।
ऐसे फ्लॉक ऑफ गीज, मतलब जब बहुत सारे हंस हो जाते हैं, देखो 1 2 3 ये पूरा झुंड है किसका, गीज का, पूरे झुंड को, लार्ज नंबर ऑफ फ्लॉक, लार्ज नंबर ऑफ बर्ड्स इज कॉल्ड फ्लॉक, और गूस का प्लूरल गीस, यानी कि बहुत सारे हंस। क्रीपर, क्रीपर होती है पेड़ के ऊपर से बहुत सारी लताएं छोटी छोटी जो मोटी भी हो जाती है समय के साथ, लटकती है, इन्हें कहते हैं। ये समय के साथ बहुत मोटी हो जाती है, कई ट्रीज पे आपने देखा होगा बहुत स्ट्रांग हो जाती है, इन्हें काटना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये कुछ वर्ड्स थे जो इस चैप्टर में आए, और बाकी हम न्यू वर्ड्स और जो भी हमने क्वेश्चन आंसर है हम डेफिनेटली उसको करेंगे। यस, काफी बच्चों ने बताया कि हमने अनुद्रीत ने बताया कि द गिविंग ट्री में हमने ट्रंक का मीनिंग किया था, वेरी गुड। और एक मिनट, ये कौन बचा है, और अर्णव, और अर्णव कर रहा है, बताइए मुझे पहले। अनिक, आपको मैं कितनी बार बोलूं बेटा अपना स्पीकर ऑफ रखिए प्लीज बच्चे। तो बच्चों ने बताया द गिविंग ट्री में हमने पढ़ा, वेरी गुड। स्पीकर ऑफ कीजिए बच्चे, जो पूछना चैट में पूछिए। आयुष ने बताया द गिविंग ट्री में, समर्पिता, वेरी गुड। और द गिविंग ट्री चैप्टर में पढ़ा था तमन्ना, विनीत, थैंक यू मैम, चैप्टर का नाम था गिविंग ट्री। बेटा अर्णव से क्या बात करनी है अनिक को, पेरेंट्स प्लीज अपने बच्चों के साथ रहिए, क्योंकि ऐसे बीच में क्लास डिस्टर्ब होती है तो ये बहुत डिफिकल्ट हो जाता है ना बच्चों को। देखिए मैं अनिक को बार बार म्यूट कर रही हूँ, वो बार बार अपने आप को ऑन कर रहा है, तो प्लीज उनके साथ रहिए, उनको मोबाइल देकर आप बिल्कुल ऐसे अलग से नहीं बैठ जाइए, प्लीज उनके साथ रहिए, ये बहुत प्रॉब्लम हो जाती है ऑनलाइन क्लास लेने में, आई होप आप समझ सकते हैं इस चीज को। हातिम मैम क्लास 4th में पढ़ा था, हाँ बेटा 4th में, द गिविंग ट्री में हमने, अनिक मैं आपको बेटा 10 बार बोल चुकी हूँ आप अपना स्पीकर बच्चे बंद रखेंगे, क्लास बहुत डिस्टर्ब होती है इससे। अच्छा अभी भी हमारे पास 7-8 मिनट है, किसी को कोई क्वेरी है तो पूछ सकते हैं मुझसे, और किसी को कोई कोई भी प्रॉब्लम है तो पूछ सकते हैं। मेरी तरफ से सेशन खत्म हो गया है, और आई होप आपको अच्छा लगा हो। आप अपना फीडबैक प्लीज मुझे सेशन में इस चैट सेक्शन में बताइए, क्लास में क्या प्रॉब्लम थी, क्लास में क्या समझ नहीं आया, और आपको ऑनलाइन आने में कोई दिक्कत तो नहीं, और हाउ वाज माय सेशन, एंड प्लीज अपने चैट सेक्शन में मुझे अपना फीडबैक दीजिए इस क्लास के लिए प्लीज। हाउ वाज द सेशन, एंड प्लीज डू शेयर योर फीडबैक। मेघ मलार, नो मैम, बिकॉज मैम योर सेशन वाज रियली गुड, थैंक यू दीपिका। मेघ मलार, द सेशन वाज वेरी गुड मैम, थैंक यू, इट इज फाइन मैम, होपिंग फॉर मोर सच क्लासेस। यस, इन वन वीक आई विल टेक वन ऑनलाइन क्लास एंड आई ट्राई माय बेस्ट, क्योंकि नेटवर्क का इश्यू रहता है, मैं कोशिश करूंगी मैं ऑनलाइन क्लासेस लूँ, मुझे भी अच्छा लगता है ऐसे ऑनलाइन क्लास देना, लगता है क्लास में पढ़ा रहे हैं है ना। मैम योर सेशन वाज रियली गुड दीपिका सिन्हा, एंड हातिम मैम द क्लास इज वेरी गुड टुडे, थैंक यू मैम बच्चे। अर्णव मैम सेशन वाज गुड, अनुद्रित मैम इट्स रियली गुड, थैंक यू अनुद्रित। मिलाद्री मैम मुझको बहुत अच्छा लगा, इट वॉज रियली गुड, थैंक यू। जिनेश जैन, नो मैम थैंक्स, मतलब अच्छा नहीं लगा मेरा सेशन जिनेश को। अर्घ्य, वेरी नाइस सेशन मैम। आयुष मैम योर क्लास सेशन वाज वेरी हेल्पफुल, आयुष थैंक यू बच्चे। शौमिक घोष, शौमिक घोष को अच्छी नहीं लगी क्लास, अच्छा मुझे बताओ पहले क्यों अच्छी नहीं लगी ये भी बताओ, ठीक है। विनीत मैम सॉरी आई हैव टू लीव द क्लास नाउ बिकॉज माय मॉम इज लीविंग फॉर द ऑफिस, ओके बच्चे कोई इशू नहीं है, मैं कुछ ऐसा नहीं बताने वाली, जैसे आपकी क्वेरीज ही ले रही हूँ, नो इशू बेटा, बाय and thanks for be online। Royal Debarma, ma'am today's class is very good, thank you Royal,
Samarpita, ma'am, the session is very good and interesting. Thanks, ma'am. Thank you, beta. Tanuj, ma'am, it's very good session. Ma'am, your class is really good. Thank you, Jayika, Anurag, Minat, Sloan. थैंक यू बच्चे, फिर भी आपने एफर्ट किया ऑनलाइन आने के लिए, थैंक यू बच्चे. चंद्रमा, बहुत अच्छा मैम, थैंक यू बच्चे. नया देवनाथ, मैम मैं नीलाद्री के साथ हूँ. ओके, नीलाद्री के साथ हैं. ओके, विनीत गुरुंग एंड मैम द लाइव सेशन इज वेरी गुड. थैंक यू विनीत. दीप्तरा सिन्हा, द सेशन इज वेरी गुड. थैंक यू दीप्तरा. तनोज मैम, इज वेरी गुड सेशन. प्रशांत, वेरी नाइस मैम. अनुद्रीत, अनुद्रीत बाय मैम. एलिस मैम, सेशन इज वेरी गुड. बाय बाय मैम, थैंक्स, हैव अ नाइस डे मैम. अरविंद, बाय. विनीत, थैंक्स मैम. मैम यू आर टोल्ड द स्टोरी वेरी नाइस. आपका क्लास अच्छा लगा? गॉड, बहुत अच्छा लगा. अच्छा, थैंक यू बच्चे. ठीक है, अपने घर पे रहिए बच्चे और अपना ध्यान रखिए. नाउ द सेशन इज गोइंग टू एंड एंड थैंक्स फॉर बी ऑनलाइन. थैंक यू बच्चे, बाय. बाय मैम. बाय बच्चे, बाय सभी को, बाय. बाय मैम. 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 बाय मैम.